हाय व्यूवर्स, एक और वीडियो के साथ आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ JBL Go 3। ये रिसेंटली नया स्पीकर रिलीज़ हुआ है और इसकी प्राइस ऑस्ट्रेलिया में तकरीबन $59 की है। और आया कि उसे अनबॉक्सिंग करते हैं कि इसके अंदर क्या चीज़ है और उसे कंपेयर करते हैं। मेरे पास ऑलरेडी Go 2 भी है, तो आया कि किस तरह से लुक्स लाइक है और जिस तरह चलें से अनबॉक्स करते हैं। तो अनबॉक्स के लिए इसका यहाँ पे स्टिकर है। स्टिकर को चलिए अब इसको ओपन करते हैं। तो ओपन करने में आए कि इस बॉक्स में क्या क्या चीज़ें, तो इसे ओपन करते हैं। सबसे पहले ये मैनुअल है और मैनुअल के अंदर इसकी ये JBL की ब्रांडिंग है ऊपर और USB Type-C, दैट्स द गुड थिंग। और ये इसकी मैनुअल है इसके बारे में, तो इसको साइड पर रखते हैं। और ये स्पीकर ये फर्स्ट लुक में इस दफ़ा काफ़ी ज़बरदस्त उन्होंने बनाया है। JBL की ब्रांडिंग फ्रंट पे है और साथ ही उन्होंने हुक सी दी है। और इस साइड पे ये USB Type-C और इसके टॉप पे ये वॉल्यूम अप डाउन प्लेन पॉज बटन और इस साइड पे पावर और ब्लूटूथ और इसकी ब्रांडिंग मॉडल नंबर Go 3। और पीछे ये रबड़ी इसे दिया कि आप अगर से नीचे अगर रखते हैं तो इसकी ग्रिप हो। और ये बॉटम में भी इनमें काफ़ी खूबसूरत सी रबड़ी, ताकि इसके ऊपर जिस वक्त हम करें तो ये स्लिप ना हो। तो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी की, काफ़ी इम्प्रूव की है। क्योंकि मेरे पास JBL का ये है दूसरा वर्जन है Go 2। तो अगर आप देखें सब फ्रंट में इसकी जो ये है सारा मेटल और साइड पे ये प्लास्टिक और इस तरह से। और साइड पे अगर आप देखें तो इस साइड पे इसका सारी इसकी यहाँ पे चार्जिंग और ऑक्स केबल है, जो कि इसमें ऑक्स केबल नहीं दी हुई। और इसका बॉटम में जैसे इसके मॉडल और सारा कुछ स्पेसिफिकेशन। इस साइड पे प्लेन है, जबकि इस साइड पे इसकी चार्जिंग पोर्ट उन्होंने दे दी है और साथ ही हुक। और इसके ज़्यादा जो बटन है टॉप पे वो प्लस माइनस है, उसमें ब्लूटूथ पेयरिंग, इसके ऊपर प्लेन पास बटन, सारा टॉप पे ही सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो काफ़ी अच्छा है अगर आप साइड बाय साइड देखें तो। फिर दिस वन लाइक इससे हैवी है थोड़ा सा। और चलें इसका अगर आप इसके साथ भी कंपेयर करें बॉस के साथ, तो अगर साइड बाय साइड देखें तो इससे स्लाइटली बस जितना ही थोड़ा सा ये छोटा है उससे भी। तो उसे आप बैक साइड पे देखें इस तरह से, तो इस तरह से काफ़ी अच्छी इन्होंने सफ़ा बनाया। तो इसमें इसका चलें पेयर करके साउंड की थोड़ा सा टेस्ट कर लेते हैं। तो उसके बाद आप चलिए साउंड टेस्ट करते हैं। मैंने इसे पेयर कर लिया, तो इसमें अभी प्ले करते हैं। इस वक्त इसको बंद करके अब इसको ऑन करते हैं। तो इसको मैं साइड पे कर लेता हूँ ताकि आपको इस वक्त देखिए आप सेम वॉल्यूम सेम साउंड। इसको बंद करता हूँ मैं, अब इसको प्ले करता हूँ। तो इससे बेस भी काफ़ी इसकी रिच है और साउंड काफ़ी बेहतर से वॉल्यूम है। तो
इसी के साथ इस वीडियो को एंड करता हूँ। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय।